यूनिवर्सिटी कहाँ पर? गुजरात यूनिवर्सिटी किसको बोलते हैं? एक्सक्यूज मी, यहाँ पे गुजरात यूनिवर्सिटी किसको बोलते हैं? यहाँ से आगे जाओगे ना, थोड़ा बस ले लो अंदर जाके तो सामने की साइड? हाँ, सामने की साइड बोर्ड लगा हुआ ही है। आप अंदर चले जाएंगे, आप अंदर चले जाएंगे। थैंक यू। यहाँ पे पॉलिटेक्निक कॉलेज किसको बोलते हैं? पता नहीं हो, पॉलिटेक्निक इस साइड तो नहीं है। इस साइड नहीं है ना। ओके, थैंक यू आंटी। गुजरात यूनिवर्सिटी किसको बोलते हैं? गुजरात यूनिवर्सिटी वेरियस कॉलेज जाने के लिए यही ओके, थैंक यू आंटी। थैंक यू। राइट में ना, वहाँ पे बीच में जो वे आता है ना, वहाँ पे चले जाओ, वहाँ पे राइट साइड पे। ये राइट में या लेफ्ट में? पहले राइट में जाना आप, वहाँ पे जो एलडी का बस स्टैंड है ना, बीआरटीएस का, वहाँ पे एक अंदर रास्ता जाता है, उसी स्ट्रेट वे पे राइट हैंड साइड पे। थैंक यू आंटी। यहाँ पास में अमूल गार्डन कहाँ पर है? अमूल गार्डन इधर दूर है? थोड़ा दूर है, ज़्यादा। तो वॉकिंग डिस्टेंस में आ जाएगा ना? हाँ हाँ हाँ। थैंक यू आंटी। यहाँ पे गुजरात यूनिवर्सिटी का यहाँ से राइट में, मतलब वहीं पे सामने है भाई, थोड़ा चल एलडी बस स्टैंड है ना, नज़दीक पास में है ना? हाँ, पास में। थैंक यू आंटी। सोमललित कॉलेज कहाँ पर है? आगे जाने का थोड़ा आगे, वॉकिंग डिस्टेंस पे है? हाँ, यहाँ पे लेफ्ट में? हाँ, राइट, सॉरी लेफ्ट में है। यहाँ से थोड़े आगे जाना है, ये वॉकिंग में है ना? थैंक यू आंटी। एक्सक्यूज मी, यहाँ पे सोमललित कॉलेज की है? यहाँ से सीधा कहीं नहीं जाना, ये जेवियर्स आएगा, थोड़ा और आगे एक लेफ्ट कॉर्नर आएगा, वहाँ भी नहीं, उससे भी आगे लेफ्ट, वहीं पर इधर इसी साइड। अच्छा, मतलब मेन रोड पे है ना? मेन, हाँ, बस यही रोड पे है। मतलब वॉकिंग डिस्टेंस है? हाँ, ओके। ये जो ग्रीन वाला दिख रहा है ना, मुझे रिक्शा खड़ी है, उससे 5 मिनट इतना कर। ओके, थैंक यू आंटी। यहाँ से गुजरात यूनिवर्सिटी हाँ, यहाँ से जाओ, गेट यूनिवर्सिटी का गेट। यूनिवर्सिटी का गेट? हाँ, यहाँ से उस तरफ जाएगा। वॉकिंग डिस्टेंस में? हाँ, वॉकिंग डिस्टेंस है। 5 मिनट का। राइट राइट। थैंक यू आंटी। यहाँ पे सोमललित कॉलेज कहाँ पर है? मतलब वॉकिंग डिस्टेंस में है? ओके, थैंक यू आंटी। यहाँ पे सोमललित कॉलेज कहाँ पर है? आगे आगे। वॉकिंग डिस्टेंस पे है? वॉकिंग डिस्टेंस पे या दूर है? थैंक यू आंटी।
एक्सक्यूज मी, हेलो, एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे, यूट्यूब प्रैंक शूट कर रहे थे। हेलो हेलो, एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे। क्या? प्रैंक शूट कर रहे थे, हाँ। यूट्यूब प्रैंक शूट कर रहे हैं हम लोग। तो अच्छा नेम, you can search Hiren Amin in YouTube and that's my channel. Thank you. हम लोग एक्चुअली मजाक कर रहे थे, प्रैंक शूट कर रहे थे, शूट कर रहे थे प्रैंक। सामने सामने वो लड़की खड़ी थी, शूट क्यों कर रहा है? यूट्यूब प्रैंक शूट कर रहे थे। सॉरी, एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे थे, इसलिए यूट्यूब के लिए प्रैंक शूट कर रहे थे। हमारे चैनल का नाम है हिरेन अमीन है, मेरे चैनल का नाम यूट्यूब पे है। अच्छा, लग रहा था, थोड़ा बहुत लगा मेरे को ऐसा। तो मुझे आंटी, मैं सामने गया तब आप इधर आ गए, मैं इधर आया तो इधर आ गया, मतलब कैसे? क्या आपका नाम? नीलम। नीलम, ओके। आप यूट्यूब पे हिरेन अमीन सर्च करना है, मेरा नाम है हिरेन अमीन, ओके।